साथियों आज हम माँ बेटी सोची क्यों ना भाई झूला बना रहे पुराने पलंग से। भाई रुआ डाल ले पहले रुआ। संग बच्चे भी घर आ रहे हैं और बुआ जी के बच्चों को झूला झूलना बहुत ही ज्यादा पसंद है। भाई झूला सबको पसंद है। चलो झूला बनाया जाए। फिर हम भाई प्लीज यार एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर दो भाई। कुछ फायदे भी हैं, जैसे उदास व्यक्ति के चेहरे पर झूला झूलने से खुशी आ जाती है और उदास व्यक्ति सारे दुख को भूलकर कुछ पलों के लिए सारे दुख भूल जाता है। मित्रों अब हमारा झूला भाई रेडियो में भाई कितना अच्छा लग रहा है। रुक जा बच्चे, मैं शेरा वाली माँ, क्या तू मेरे लिए इस वीडियो को लाइक कर और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में जय माँ शेरा वाली नहीं लिख पाएगा। ऐसा तूने कर दिया तो तेरे घर में धन दौलत की मेरे भाई कर दो यार। मेरा वचन है। तो लास्ट भाई वाह मैंने बहुत ही सुंदर बना दिया।